मैं हूं आपका जी एम चौधरी यूट्यूब चैनल जॉब एंड स्किलस से आप लोगों से मुखातब हूं मैं हमेशा कोशिश करता हूं एक नए मौजू पर एक नए इदारे में जॉब के हवाले से आप लोगों को आगाही फ्राहम करूं और हमेशा आप लोगों के लिए नए नए इदारों में जॉब के अनाउंसमेंट के हवाले से वीडियो बनाता हूँ आज भी इसी तरह एक नए इदारे में जो कि गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब की अनाउंसमेंट हुई है उसके हवाले से वीडियो बना रहा हूँ मेरी गुजारिश है जो मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं उनसे दरख्वास्त है कि मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें शेयर कर दें और बेल आइकन बटन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर नया आने वाला नोटिफिकेशन आप तक मौसू हो सके दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानब बगैर टाइम ज़ाया किए आप लोगों को बताता हूँ कि आज किस में जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान असामियाँ खाली हैं दो हज़ार दिसम दिसंबर दो हज़ार तेईस की जॉब्स हैं आप लोग इसमें अप्लाई करें और लाजमी अपने कैरियर का आगाज करें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दिसंबर दो हज़ार तेईस की नौकरियों का ऐलान रोजन अखबार में किया जाता है खाली आसामियों को पु करने के लिए पाकिस्तानी शहरीों से दरख्वातें तलब की जाती हैं मौजूदा अहदों में डिप्टी डायरेक्टर और असटेंट डायरेक्टर शामिल हैं जेंडर स्टडीज़ सोशालोजी बशरियात सियासियात कानून सोशल में मास कम्युनिकेशन मीडिया साइंस या किसी दूसरे मुतलका फील्ड कानून में बैचलर की डिग्री के हामिल उम्मीदवारों को तर्जी तौर पर मुतलक काम के तजर्बे के साथ एल एल एम की डिग्री हासिल है दरखात देने से पहले इस सफ़र पर मुकम्मल तफसीलत पड़े असामियों की तादाद डिप्टी डायरेक्टर सनफ और समाजी शमूलियात डिप्टी डायरेक्टर कानून असिस्टेंट डायरेक्टर कानून सुसस्टेंट डायरेक्टर एम सी ओ काबिलियत और तजर्बा जेंडर स्टडीज सोशयालोजी बशरियात पोलिटिकल साइंस या कानून में मास्टर की डिग्री होना लाजमी है कानून में बैचलर डिग्री तरजीहन एल एल एम सोशल सास मीडिया साइंस या किसी दूसरे मुतलका शुबे में किसी भी मजमून में मास्टर डिग्री होना ज़रूरी है उम्मीदवारों के पास मुतलका शुबे में सात से तीन साल का तजर्बा होना लाजमी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ई सी पी दिसंबर दो हज़ार के तेईस की जॉब्स के हवाले से कैसे अप्लाई करना है वह आपको हम नीचे बताते हैं दिलचस्पी रखने वाले उम्मीदवार ऑनलाइन ई सी पी पोर्टल जॉब्स डॉट ई सी पी डॉट जी ओ वी डॉट पी के या डब्ल्यू डब्ल्यू ओ डॉट ई सी पी डॉट जी ओ वी डॉट पी के के जरिए दरख्वास्त दे सकते हैं ऑनलाइन दरख्वास्त जमा कराने के बाद उम्मीदवारों को सी वी के साथ दरख्वास्त की हार्ड कापी तमाम मुतलका दस्तावेजा के तस्दीक शुदा कापियाँ डोमिसाइल सी एन आई सी और एक पासपोर्ट साइज़ की तस्वीर दिए गए पते पर भेजनी होगी मुकर तारीख के बाद मौसू होने वाली दरख्वास्त पर गौर नहीं किया जाएगा सिर्फ शॉर्ट लिस्ट किए गए उम्मीदवारों को टेस्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा कोई टी ए डी काबले कबूल नहीं पता डिप्टी डायरेक्टर ईस्ट वन पी ओ बॉक्स नंबर चौदह सौ अठारह जी पी ओ इस्लामाबाद आखिरी तारीख है अप्लाई करने की दरख्वास्त की आखिरी तारीख छब्बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस मैनो भाइयो इसमें मैंने जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानब से अनाउंसमेंट किया गया है वो इश्ति साथ मुंसलिक कर दिया है आप लोग इसको डाउनलोड कर लें और जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है उसके सामने उसकी क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस एज वगैरह सब मैंशन है उसको अच्छे से पढ़ें पढ़ने के बाद इस तरह का आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो बनाना है जो कि आप एम एस वर्ड पर बनाकर इसको जो है आप दरख्वास के साथ लगा कर जमा करा दें दोस्तों इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि कोई परेशानी ना हो ताकि आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट ना हो और आप लोग अप्लाई कर सकें अब इजाज़त दीजिए एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे जब तक के लिए अपने हौस जी एम चौधरी यूट्यूब चैनल जॉब एंड स्किस से इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज थैंक यू वेरी मच